हेलो दोस्तों, आज हम एचपी के लैपटॉप का फ़ैन चेंज करेंगे। सबसे पहले लैपटॉप को प्रॉपर्ली स्विच ऑफ कर लेना है। फिर ये आप देख सकते हैं इसकी एक स्टॉपर रबर होती है यहाँ पे, वो मिसिंग है, सिर्फ डबल टेप रहेगी है। इसके नीचे आप देख सकते हैं 3 स्क्रूज यहाँ पे, 2 यहाँ पे और 4 स्क्रूज इस स्टॉपर रबर के नीचे। इस स्टॉपर रबर के नीचे आप देख सकते हैं 4 स्क्रूज यहाँ पे। सभी स्क्रूज को हम खोल लेंगे। एक अच्छे मैग्नेट वाला स्क्रू ड्राइवर लेना है। इस मॉडल में जो मदरबोर्ड है वो टच पैड पे फिक्स है, सो जो बेस है ये बाहर की तरफ निकलेगा। इसमें एक स्क्रू मिसिंग है। इसके सभी स्क्रूज की साइज़ सेम है, सिर्फ जो 2 हिंज के स्क्रू से ब्लैक कलर के होंगे, ये देखिए इनकी साइज़ थोड़ी सी मोटी है और जो बाकी के सभी स्क्रूज की साइज़ सेम है। अभी हमने ओपनर को लेके बेस और टच पैड के बीच में जो गैप होता है उसमें ओपनर को डाल के बेस के प्लास्टिक के लॉक्स अनलॉक करेंगे हम। ये जैसे आप देख सकते हैं उसके अंदर डाल के हमने बेस को अनलॉक करना है, क्योंकि हमने बेस को खोलना है। तीनों साइड से हम ऐसे ही कर लेंगे। जैसे जैसे ये अनलॉक होगा आपको इसकी साउंड सुनाई देगी। अभी हमने धीरे से बेस को ऊपर उठाना है। ये देखिए हम फिंगर टिप्स का इस्तेमाल कर रहे हैं। ये अब हमने धीरे से बेस को निकाल लेना है। ये बेस निकल गया। ये आप देख सकते हैं ये बैटरी है जो लगी हुई है। ये 2 रैम की स्लॉट्स लगी DDR4 और ये 2 स्पीकर्स है। ये वाईफाई कार्ड है, ये प्रोसेसर है और ऊपर हीट सिंक और ये CPU फ़ैन है। ये M.2 SSD है इसमें। अभी हमने 4 स्क्रूज है बैटरी के, सॉरी 5 स्क्रूज को खोल के फिर हमने बैटरी को निकाल लेना। कई बैटरीज में वायर लगी होती है, ये सीधा ही मदरबोर्ड के साथ कनेक्ट किया हुआ है। सो हमने स्क्रूज खोल के बैटरी को उठा देना है। कनेक्टर वाली साइड से होल्ड करके इसको निकाल लेना। ये देखिए, अगर आपने कभी बैटरी मंगानी हो तो ये पार्ट नंबर दिखा के आप बैटरी ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हो। अभी हम फ़ैन को चेंज करेंगे। फ़ैन को खोलने के लिए हमें 2 स्क्रूज खोलने हैं फ़ैन के, एक ये और एक ये। दोनों स्क्रूज को खोल लेंगे। एक अच्छे मैग्नेट वाला स्क्रू ड्राइवर यूज़ करना है हमने। अभी हमने इसकी केबल को ऊपर उठा के डिस्कनेक्ट कर देना है, जस्ट पुल करना है ऊपर की तरफ। और ये हमने फ़ैन को निकाल देना है। यहाँ पे टेप लगी होगी, सॉरी एक स्क्रू और है, 3 स्क्रू से यहाँ पे फ़ैन के। अभी हमने इस पे दूसरा फ़ैन इंस्टॉल करेंगे। जस्ट रख के फिर इसके जो 3 स्क्रूज हैं इन तीनों स्क्रूज को हम टाइट कर लेंगे फ़ैन के। फिर जो केबल है, फ़ैन की केबल है, इसको हम कनेक्ट कर लेंगे। जस्ट उसके ऊपर रख के, कनेक्टर के ऊपर रख के इसे प्रेस करना है, ये लॉक हो जाएगी। अभी हमने बैटरी को फिक्स कर देना है। बैटरी को आपने ध्यान से रखना, जैसे इसके होल से स्क्रू वाले वैसे ही, और कनेक्टर वाली साइड से प्रेस कर देना है। फिर हमने जो बैटरी के 5 स्क्रू से इसको हम टाइट कर लेंगे। अभी हम बेस को फिक्स कर देंगे। बेस को इसके ऊपर रख के सभी साइड से प्रेस करना है ताकि जो प्लास्टिक के लॉक्स है वो एक दूसरे के साथ अटैच हो जाए। जैसे जैसे लॉक्स अटैच होंगे आपको उसकी साउंड सुनाई देगी। अभी हमने बेस के सभी स्क्रूज को टाइट कर देना है। शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और वीडियोस के लिए बेल आइकन को प्रेस कीजिए नई नोटिफिकेशंस के लिए। लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए अगर आपको इससे कोई मदद मिली हो।
अभी हम लैपटॉप को एक बार स्विच ऑन करके चेक कर लेंगे। इसको जब भी हम ऑन करेंगे तो इसकी हमने बैटरी निकाली थी, सो ये सीमोस का एरर देगा कि सीमोस सेटिंग्स चेंज होगी। आपने सिर्फ एंटर प्रेस करना है, बाद में इसका डेट टाइम हम सेट कर लेंगे, फिर ये डिस्प्ले देगा। तो आपने घबराना नहीं बिल्कुल भी। ये देखिए इसका डिस्प्ले आ गया है। शुक्रिया।